कराची और बलूचिस्तान में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ले की शिद्दत 5.2 और गहराई 12 किलोमीटर रिकॉर्ड। ज़लज़ले का मरकज़ कराची से 87 किलोमीटर दूर सोमियानी में था। ज़लज़ले से सदर और क्लिफ्टन में घर और दफातर लरज़ गए। चंद घंटे पहले सिब्बी और गिरदोनवा में भी ज़लज़ला आया। शिद्दत 3.2 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले का मरकज़ सिब्बी के जनूब मगरिब में 53 किलोमीटर दूर था।